हेलो, माननीय मंत्री महोदय, जो कि आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि महोदय हैं, निश्चित रूप से उनके आने से मौसम भी थोड़ा सुनहरा होने लगा, धूप भी कम हो गई है और इस धुएं के गुबार और हेलीकॉप्टर की आवाज जिसे आप प्रत्यक्ष अपनी आंखों से देख पा रहे हैं, यह बताने के लिए काफी है कि आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि महोदय जी का आगमन हमारे बीच बस होने ही जा रहा है। आज यहाँ पर माननीय मुख्य अतिथि महोदय के कर कमलों से रामचंद्रपुर धौली बालचौरा मार्ग की कन्हर नदी पर उच्च स्तरीय पुल एवं पहुंच मार्ग का निर्माण कार्य जिसका शुभारंभ होना है, जो कि 15 करोड़ 20 लाख की लागत से बनना है और साथ ही सनावर पचावर से त्रिशूली मार्ग पर पांगन नदी में जो एक टूटा हुआ पुलिया है उसका पुनर्निर्माण कार्य किया जाना है। 5 करोड़ 84 लाख से किया जाना है। ये हेलीकॉप्टर आपकी नजरों के सामने, सबकी निगाहें बिल्कुल हेलीकॉप्टर की ओर माननीय मुख्य अतिथि महोदय का हाथ मिलाकर अभिनंदन करते हुए समस्त जनमानसगण बहुत ही सुनहरा और अनूठा पल, एक विशाल जनमानस अपने माननीय मुख्य अतिथि के स्वागत में उमड़ पड़ा है। एक बार संक्षेप में कार्यक्रम की रूपरेखा आपके समक्ष रख देता हूं। जैसे ही माननीय मुख्य अतिथि महोदय यहाँ पर उपस्थित होंगे, वे सीधे लोक निर्माण विभाग सेतु के कार्यों का शुभारंभ करेंगे। तत्पश्चात विभागीय इंस्टॉल जो कि यहाँ पर पुलिस विभाग, कृषि विकास एवं किसान कल्याण विभाग, उद्यानिकी एवं प्रक्षेत्र वानिकी विभाग, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग, पशुधन विकास विभाग, मछली पालन विकास विभाग, पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग, स्वास्थ्य विभाग की ओर से इंस्टॉल लगाया गया है, उनका भ्रमण करेंगे और साथ ही हितग्राहियों को सामग्री का वितरण भी करेंगे। तत्पश्चात समस्त अतिथियों का मंच पर आगमन होगा। तत्पश्चात माननीय मंत्री एवं अन्य अतिथियों के द्वारा छत्तीसगढ़ मातारी के समक्ष दीप का प्रज्वलन किया जाएगा और उसके बाद हमारे छत्तीसगढ़ की परंपरा का निर्वहन करते हुए हम सभी राज्य गीत का गायन करेंगे। उस दौरान आप सभी से सादर अनुरोध और निवेदन रहेगा कि आप अपने स्थान पर खड़े रहेंगे। तत्पश्चात बाकी के कार्यक्रम संपन्न किए जाएंगे। धन्यवाद। और जैसा कि देख पा रहे हैं, माननीय मुख्य अतिथि महोदय चाहे धूल उड़ती रहे, चाहे तपती हुई गर्मी हो, लेकिन अपने मुख्य अतिथि के स्वागत के लिए यह जनमानस स्तर से रद्द नहीं हो रहा। और इसके साथ ही हमारे आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि महोदय बस बिल्कुल कुछ ही समय में हमारे बीच उपस्थित होंगे और जो बहुप्रतीक्षित मांग थी अंतरराज्यीय पुल निर्माण कार्य, उसका शुभारंभ उनके कार्यक्रमों से होने जाएगा। स्टेज खाली कर दोगे भाई, टूट जाएगा ना। और सभी से चाहूँगा स्टेज से नीचे उतर जाएंगे भैया लोग भी।
भैया अभी से जाऊँगा, नीचे उतर जाऊँगा। तो जैसा कि हम सभी भैया नहीं चाहूँगा। भैया लोग अतिथि महोदय माननीय मंत्री महोदय छत्तीसगढ़ शासन लोक निर्माण टीम के धार्मिक न्यास एवं धर्मस्थ पर्यटन परम सम्मानित श्री ताम्रध्वज साहू जी का आगमन हमारे इस कार्यक्रम स्थल पर हो चुका है और अपने होने वाले कदमों के साथ अपने कार्यक्रम स्थल पर उपस्थित होते हुए और निश्चित रूप से आज यह बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम रामचंद्र भवन राजमार्ग और भारतीय संगम नदी पर निर्माण कार्य का शुभारंभ और साथ ही सनावल बचाओ से त्रिपुर मार्ग पर नदी में टूटे हुए निर्माण कार्य